हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बनाएंगे अजवाइन का पानी। सबसे पहले यह जान लेते हैं कि अजवाइन के पानी से बच्चों को क्या क्या फ़ायदे होते हैं। सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि यह बच्चों को गैस में रिलीफ देता है। जब भी बच्चे ब्रेस्ट फीड पे होते हैं और मेडिसिन नहीं ले पाते हैं और बच्चों में अक्सर गैस की प्रॉब्लम हो जाती है, तो आप इसे बच्चों को पिलाएं और बच्चों को 10-15 मिनट में ही इससे आराम मिल जाएगा। इसका दूसरा सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि यह कॉन्स्टिपेशन में बच्चों को राहत देता है। और तीसरी, जब बच्चों को सर्दियों में कॉमन कोल्ड या कफ़ की प्रॉब्लम हो जाती है तो बच्चों में यह कफ़ को आसानी से रिलीज़ करने में हेल्प करता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। अजवाइन का पानी बनाने के लिए हमने यहाँ लिया है हाफ़ टी स्पून अजवाइन, हाफ़ टी स्पून गुड़। ये पिसा हुआ गुड़ है, आप चाहें तो टुकड़े भी ले सकते हैं, और 1 गिलास पानी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम सॉस पैन में पानी ऐड करेंगे। अब गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और पानी में एक बॉईल आने देंगे। पानी में बॉईल आ चुका है। अब हम इसमें अजवाइन मिलाएंगे, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम हम यहाँ बिल्कुल कम कर देंगे और 8 से 10 मिनट के लिए इसे पकाएंगे और इसे ढक कर छोड़ देंगे। इसे पकाते हुए लगभग 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब इसे चेक कर लेते हैं। देखिए, लगभग पानी भी हाफ हो चुका है। अब हम इसे स्ट्रेन कर लेंगे। इसमें गुड़ मिलाएंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये हमारा अजवाइन का पानी बनकर तैयार है, लेकिन ये अभी बहुत गर्म है। जब भी आपको इसे बच्चे को पिलाना हो, आप इसे थोड़ा निवाया पिलाएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।